वेलकम बैक दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल LS ब्रेकिंग न्यूज पर। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे मौसम समाचार में। आपका बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि हम कोई भी वीडियो अपलोड करें तो आप तक पहुँच सके। जी हाँ दोस्तों, मौसम की जानकारी के लिए आप सब लोगों के पास वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर कोई ये मौसम समाचार सुन सके। जी हाँ दोस्तों, अगले 24 घंटे में लुढ़क सकता है तापमान। आज और कल आंधी गरज के साथ बूंदाबांदी की संभावना। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे विस्तार से। कानपुर में 9 तपास शुरू होने के 24 घंटे के अंतराल में अधिकतम तापमान 2 डिग्री सेल्सियस बढ़कर शनिवार को फिर से 40 डिग्री पर पहुंच गया, लेकिन अगले 24 घंटे में इसमें फिर से कमी आने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार 28 और 29 मई को आंधी और गरज चमक के साथ बूंदाबांदी हो सकती है। शनिवार की शाम से ही इस तरह का मौसम बनना शुरू हो गया। एक दिन पहले महानगर से सटे उन्नाव जनपद के बांगरमुंह में करीब 23 मिमी में बारिश रिकॉर्ड की गई थी। मौसम विभाग के अनुसार शुक्रवार को तेज धूप के साथ हवा में नमी की मात्रा करीब 20-62% बढ़ गई। तो न्यूनतम तापमान 2 डिग्री की बढ़त के साथ 25 डिग्री सेल्सियस रहा। चंद्रशेखर आजाद कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय के मौसम विभाग के प्रमुख डॉक्टर SN पांडे के अनुसार महानगर के ऊपर पश्चिमी विक्षोभ की सक्रिय अभी तक नहीं बन पा रही है। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि मौसम में नरमी से आम लोगों ने राहत की सांस ली है। शुक्रवार को दिन में धूप निकली, लेकिन तापमान कमजोर रहने से गर्मी से राहत मिली। अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस पर पहुंचा तो वहीं न्यूनतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस पर पहुंचा। आने वाले दिनों में भी मौसम में इसी तरह बदलाव की संभावना है। जी हाँ दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना है। कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कैसी लगी हमें मेरी वीडियो और सब लोगों के पास भेज दें।